हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ आयुष मंत्रालय के द्वारा बताया गया काढ़ा की रेसिपी। तो काढ़ा बनाने के लिए हमें कुछ मसाले चाहिए होंगे। तो मैंने यहाँ पर लिया एक तेजपत्ता और 2 से 3 दालचीनी लेंगे हम, 1 इंच की, 2 इंच अदरक का टुकड़ा और 6 से 7 काली मिर्च, 4 से 5 लौंग और 10 से 15 तुलसी के पत्ते। आप चाहें तो कोई सी भी तुलसी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर छोटी तुलसी ली है, हरी तुलसी और छोटी तुलसी के पत्ते हैं और 2 हरी इलायची ली है मैंने। तो काढ़ा बनाने के लिए हमें यहाँ 2 गिलास पानी लेना है। तो मैंने गैस चालू कर दिया है और एक बर्तन में मैं 2 गिलास पानी ले लूंगी। और इसके साथ ही हमें इसमें मसाले डाल देने हैं। तो दालचीनी, तेजपत्ता और इलायची को हमें खोलकर डालना है इसमें। लौंग और दालचीनी को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है, तो मैं इसमें डाल दूंगी। और तुलसी पत्ती, काली मिर्च को हमें दरदरा पीसना है और उसके बाद इसमें डालना है। तो मैंने इसे पीस लिया है दरदरा। और इसमें हमें अदरक को पीस कर डालना है, कद्दूकस करके। तो अब हमें इसे अच्छे से पका लेना है। तो इस काढ़े में हमने जो भी मसाले यूज किए हैं वो सर्दी, खांसी और बुखार के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होते हैं। जो हमने दालचीनी यूज किया है वो गर्म करता है और सर्दी और खांसी और बुखार में बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। तो सर्दी, खांसी, जुकाम की प्रॉब्लम हो अगर, तो उसके लिए ये बहुत अच्छा है। जो तुलसी है उसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है। और जो भी हमारे गरम मसाले हैं, अदरक है, वो भी गर्मी करता है। तो आपको अगर सर्दी, खांसी, जुकाम की प्रॉब्लम हो तो आप इसे रोज पिएं। इससे सर्दी, खांसी, जुकाम ठीक हो जाएगा और इम्यूनिटी भी बढ़ेगी, इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी और कोरोना वायरस से बचने में आपको सहायता मिलेगी। और इसके साथ ही हमें इसमें डालना है 1 पिंच के बराबर, 1 चुटकी के बराबर हल्दी। यदि आपके पास कच्ची हल्दी अवेलेबल हो तो आप कच्ची हल्दी भी यूज कर सकते हैं। हल्दी जो होती है उसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी होती है, तो जो हमें सर्दी, खांसी से लड़ने में मदद करती है और हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाती है। तो इसमें उबाल आ चुका है और अब इसे हमें, जो हमारा काढ़ा है उसमें उबाल आ चुका है और अब इसे हमें ढककर कम से कम 10 मिनट तक ऐसे ही पकाना है, धीमी धीमी आंच पर। ढक देंगे एक बर्तन से। तो काढ़ा को यहाँ पर पकते हुए 10 मिनट हो चुके हैं और इसकी क्वांटिटी जो है वो आधी हो चुकी है। तो अब मैं इसमें गुड़ डाल दूंगी मीठा के लिए। गुड़ या शक्कर आप जो चाहें वो यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर 2 चम्मच जितना इसमें गुड़ डाल दूंगी। आपको अगर ज्यादा मीठा हो तो ज्यादा मीठा भी कर सकते हैं। गुड़ डालने के बाद 2-3 मिनट तक हम इसे और पका लेते हैं ताकि गुड़ इसमें अच्छे से घुल जाए। ये जो काढ़ा है वो बच्चे, बड़ों सबके लिए लाभदायक है और सर्दी, खांसी, जुकाम से सबको बचाता है। और ये कोरोना वायरस से बचाव के लिए भी लाभकारी है। तो 1 साल से जो छोटे बच्चे हैं उनको ना दें ये काढ़ा, और 1 साल से 2 साल के बीच के बच्चे हैं उन्हें 2 चम्मच दें और 2 साल से ऊपर के बच्चों को 4 चम्मच दें। और जो बड़े हैं वो 1 कप जितना ये काढ़ा पी सकते हैं। आप इसमें चाहें तो चाय पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। इतना टेस्टी बनता है ये काढ़ा कि आप चाय पीना भूल जाएंगे। तो चाय की जगह आप रोज सुबह शाम काढ़ा ही पीजिए जब तक कोरोना वायरस खत्म नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आयुष मंत्रालय के द्वारा बताया गया काढ़ा बनकर तैयार है और एक फैमिली मेंबर को इसे 1 कप ही पीना है। तो आप इसे जरूर बनाइए घर पर और सारे फैमिली मेंबर्स को पिलाइए। और सर्दी, खांसी, बुखार से बचिए। और कोरोना वायरस से बचने के लिए ये बहुत ज़्यादा लाभदायक है, असरकारक है और इम्यूनिटी पावर बढ़ाता है ये। तो रोज आप इसे 1 कप पीजिए, या तो हो सके तो दिन में 2 बार लें इसे।
और मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक से और सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो पर। ओके बाय फ्रेंड।